हाय फ्रेंड्स, रूपालीज़ किचन में आपका स्वागत है। आज मैं लेकर आई हूँ काढ़ा बनाने की रेसिपी। तो काढ़ा बनाने की रेसिपी में ये अपने सारी सामग्री अपन को किचन में ही मिल जाती है। तो इसमें लिया है मैंने 4 लौंग, 4 काली मिर्ची, 4 तुलसी के पत्ते, 1 टीस्पून अजवाइन, आधा टीस्पून सौंठ पाउडर, 1 इंच दालचीनी और 400 ml पानी लिया है। तो सबसे पहले अपन लौंग, काली मिर्ची और दालचीनी को दरदरा कूट लेते हैं। तो इसको मैंने दरदरा कूट रही हूँ। उसके बाद में जो पानी लिया था उसको गैस के ऊपर बॉईल होने के लिए रख देते हैं। ज़्यादा फ्लेम पे अपन को गैस रखना है। उसके बाद में उसमें ऐड कर देंगे अजवाइन जो दरदरा कूट लिया था, लौंग, काली मिर्ची और दालचीनी को इसको भी ऐड कर लेंगे। सौंठ पाउडर ऐड कर लेंगे। तुलसी के 4 पत्ते उसमें ऐड कर देंगे हाथ से क्रश करके और इसको बॉईल होने देंगे। अभी अपन गैस की फ्लेम कम रखेंगे। इसको बॉईल होने के लिए 10-12 मिनट लग जाते हैं। तो ये अपना ये बॉईल हो रहा है। तो ये बॉईल होने के बाद में अपन गैस बंद कर देंगे और इसको छान लेंगे। तो इसको मैंने छान लिया है। तो ये मेरे काढ़े की रेसिपी तैयार है। आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आए तो मेरे वीडियो को लाइक और शेयर करना, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बेल आइकन के साथ में। थैंक यू फॉर वॉचिंग माय वीडियो।